أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك وتعالى في القرآن المجيد سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سارے مل کر پڑھو الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا نور الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام میرے بزرگوں اللہ تعالی نے اس آیت میں حضور پاک کی سیر کا ذکر کیا ہے عروج کی بات کی ہے یا یوں سمجھ لیں کہ اس میں حضور کی فضیلت کی بات کی ہے اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ حضور پاک کی فضیلتوں کی شان کو بیان کرنا یہ اللہ رب العزت کی سنت ہے اور اگر حضور پاک کا ذکر کرنے سے فائدہ نہیں ہوتا پیارے آقا کریم کی شان بیان کرنے سے ثواب نہیں ملتا یا اللہ پاک خوش نہیں ہوتا تو پھر اس نے خود اپنے محبوب کا ذکر کیوں کیا پھر اس نے خود اپنے محبوب کی فضیلتیں بیان کیوں کی پھر اس نے خود اپنے محبوب کا واقعہ معراج بیان کیوں کیا میرے بزرگوں سمجھ آ رہی ہے توجہ فرماؤ میرے بزرگوں حضور کا ذکر کرنا بھی ثواب ہے اس ذکر کے اندر بیٹھنا بھی ثواب ہے اور سننا بھی ثواب ہے آپ کے سامنے میں نے دو راتوں کا ذکر کرنا ہے آپ کے سامنے میں نے دو ذاتوں کا ذکر کرنا ہے آپ کے سامنے میں نے دو باتوں کا ذکر کرنا ہے راتیں بھی دو ہیں ذاتیں بھی دو ہیں اور باتیں بھی دو ہیں سبحان اللہ ایک رات ہے معراج والی ایک رات ہے معراج والی اور ایک رات ہے ہجرت والی بھائی جان آپ ہمارا میپ چیک کر لیں کہ ہم جہاں کدھر رہے ہیں آپ ہمارا میپ چیک کر لیں کہ ہم جا کدھر رہے ہیں تو ایک رات میں توجہ فرماؤ ایک رات میں پیارے آقا کریم فرش سے عرش پر گئے ایک رات میں مکے سے مدینے تک گئے ایک رات میں جانے جانے پیارے آقا کریم فرش سے عرش پر گئے اور ایک رات میں مکے سے مدینے گئے فرق اتنا ہے ایک معراج کا ساتھی ہے ایک ہجرت کا ساتھی ہے جو ہجرت کا ساتھی ہے نا اس کا نام ہے صدیق اور جو معراج کا ساتھی ہے اس کا نام ہے جبرائیل جو معراج والا ساتھی ہے نا وہ فرشتوں کا سردار ہے اور جو ہجرت کا ساتھی ہے وہ صحابہ کا سردار ہے جو ہجرت والا ساتھی ہے وہ خاکی ہے اور جو معراج والا ساتھی ہے وہ افلاکی ہے اب خاکی اور افلاکی میں فرق دیکھو خاکی اور افلاکی میں فرق یہ ہے افلاکی خود چل کر آیا تھا کہ حضرت چلیے اور خاکی کے پاس پیارے آقا خود چل کر گئے تھے کہ ابو بکر چلیے سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت افلاکی معراج والا سواری لے کر آیا تھا
और हिजरत वाला जब गारे शोर का मसला आया ना तो अब कहने लगे कि अब आप इस पर सवार हो जाए, अब आप इस पर सवार हो जाए। तो जो मेराज वाला साथी है वो सिदरा तक गया और जो हिजरत वाला साथी है वो रोजे तक गया। सुभान अल्लाह। अंकल जी ये हो ही नहीं सकता कि हम मेराज का जिक्र करें और अबू बकर को भूल जाए, ये हो ही नहीं सकता। तो जो मेराज वाला साथी है वो मोड़ तक गया, सिदरतुल मुंतहा पर मोड़ आया, अर्ज की के हजूर अब मैं इसके आगे नहीं जा सकता। तो मेराज वाला साथी मोड़ तक गया और हिजरत वाला साथी तोड़ तक गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। समझ आ रही है? आ रही, आ रही। कहां से शुरू करें? सी मेराज इतराज मोहब्बतां दा, ए निसी किसे दीवी समझ विच आण वाला। अंकल जी आप देखिए कि आप हाफ लीटर बोतल में एक लीटर पानी कैसे डाल सकते हैं? नहीं डाल सकते ना। तो अंकल जी इसी तरह हमारी अकल जो है ये छोटी है, इतनी सी है, जिस तरह हाफ लीटर में लीटर पानी नहीं आ सकता, इसी तरह हमारी छोटी सी अकल में वो मेराज का इतना बड़ा लामहदूद वाकिया कैसे आ सकता है? सुभान अल्लाह। मेराज का इतना बड़ा लामहदूद वाकिया कैसे आ सकता है? और साइंसदान भी इसी चक्कर में फंसा हुआ है कि दरवाजा भी नहीं है और वो गए कैसे। साइंसदान भी इसी चक्कर में फंसा हुआ है कि दरवाजा ही नहीं है तो वो गए कैसे। ये अभी अंकल जी ये अभी यहाँ बैठकर सोच रहे थे और उधर मुस्तफा रब करीम से मिलकर वापस भी तशरीफ ले आए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे बुजुर्ग बोलो सुभान अल्लाह। मेरे बुजुर्ग जब मेराज का जिक्र आता है ना तो अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद सुभान अल्लाह कहते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जब मेराज का जिक्र आए आप भी सुभान अल्लाह फरमा दिया करें। सुभान अल्लाह। और प्यारे आप तो करीब इतना सफर करके आए हैं, चले कहां से थे? मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा गए, मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक एक महीना लग जाता है सवारी पर प्यारे आका करीब यूं गए। सुभान अल्लाह। आका यूं गए फिर वहां से पहले आसमान का 500 साल का सफर है, फिर हर आसमान तक 500 साल का सफर है, फिर पता नहीं आगे कितने लाख अर्श आए हैं, फिर सिदरतुल मुंतहा आया। इतना सफर तय करके जब प्यारे आका वापस तशरीफ लाए ना तो सहाबा अर्ज करने लगे कि या रसूलल्लाह टाइम कितना लगा था, वक्त कितना लगा था। फरमाया ऐ मेरे सहाबा जब मैं जा रहा था ना अपनी बुराक पर बैठ कर तो रास्ते में एक दरख्त आया, उस दरख्त की एक टहनी ने मेरे इमामे को बोसा दिया, मेरे इमामे से लग कर वो टहनी उस टहनी ने हिलना शुरू कर दिया। और सहाबा जब मैं वहां से होकर वापिस आ रहा था ना तो वही टहनी वो टहनी हिल रही थी। सहाबा जब मैं वहां से होकर वापिस भी आ गया था तो वो टहनी हिल रही थी। तो बोलो सुभान अल्लाह। अंकल जी एक सेकंड से पहले सब कुछ हो गया, एक सेकंड से पहले। और आपने बचपन से ये तीन बातें तो सुनी होंगी कि कुंडे भी हिल रही थी, बिस्तर भी गर्म था, पानी भी जारी था, ये तीन तो आपने सुनी होंगी। तो चौथी मैंने आपको बता दी है। सुभान अल्लाह। तो एल जब प्यारे आका वापस तशरीफ लाए ना एहले अरब कहने लगे कि हजूर कुंडी भी हिल रही थी, बिस्तर भी गर्म था, पानी भी जारी था, आप इतनी जल्दी वहां से होकर कैसे आ गए, आप इतनी जल्दी आ कैसे गए। और मेरे बुजुर्ग आला हजरत ने एक जुमले में ही बात खत्म कर दी। आला हजरत फरमाते हैं कि मेराज की रात
हजूर उस जगह पर गए जहाँ कोई जगह ही नहीं है। सुभान अल्लाह। उस जगह पर गए जहाँ पर कोई जगह ही नहीं है। अब क्या बताएं आपको, क्या क्या बात करें, आगे तो जगह ही नहीं है। सुभान अल्लाह। और जब प्यारे आका वापस तशरीफ लाए ना, तो कुंडी कैसे हिल रही थी, बिस्तर कैसे गर्म था, पानी कैसे जारी था। फरमाया ये बात भी तुम्हें अहमद रजा ही समझा सकता है। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। तो फरमाया के अगर घड़ी में से सेल निकाल दिया जाए, तो घड़ी में से सेल निकाल दिया जाए तो उसका टाइम रुक जाता है, फिर आप अगर 10 साल के बाद भी उसके अंदर सेल डालेंगे तो फिर आपको वो वहीं से टाइम बताएगी जहां से वो रुक गई थी। तो मेरे बजुर्ग को तवज्जो फरमाओ, इस कायनात की जान और सेल जो है ना वो मदीने वाला है, वो प्यारे आका करीब है। तो जब जहानों से जान को निकाला गया, सेल को निकाला गया, तो कुंडी जहां हिल रही थी वही रुक गई, बिस्तर जिस कैफियत में गर्म था वहां रुक गया, पानी जिस कैफियत में चल रहा था वही पर रुक गया, टहनी जब हिल रही थी तो वो उसी कैफियत में रुक गई। और जब प्यारे आका करीब 17,000 साल रब करीब की बारगाह में रहकर वापिस तशरीफ लाए, तो जहानों में चांद डाली गई, कायनात में सेल डाला गया, तो कुंडी जहां से हिल रही थी उसने हिलना शुरू कर दिया, पहले जहां पे हिल रही थी उसने हिलना शुरू कर दिया, और पानी जहां जारी था उसने चलना शुरू कर दिया। ये सब कुछ ऐसे हो गया। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी, हैदरी। सुभान अल्लाह। कल ये सब कुछ ऐसे हो गया। और समझ आ रही है? आ रही है, आ रही। बोलो जरा, दुहाई हाथ चाह के बोलो। सुभान अल्लाह। मेरे बुजुर्ग का जब प्यारे आकर करीब वापस तशरीफ लाए ना, जब मेराज से वापस आए, तो मक्का के लोगों ने शोर मचाना शुरू कर दिया, मक्का के काफिरों ने शोर मचाना शुरू कर दिया। और अबू जहल को सुबह सवेरे ही हजरत अबू बकर सदीक के दरवाजे पर पहुंचाया और आकर कहने लगा कि अबू बकर अगर कोई कहे अबू बकर अगर कोई ये कहे कि मैं रात के मुख्तसर वक्त में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा गया और फिर मैंने वहाँ से आसमानों की सैर की, फिर लामका पर गया, फिर रब करीम का दीदार किया, तो क्या उसकी तुम ये बात मान लोगे? हजरत अबू बकर सदीक ने फरमाया ना, ये बात मेरी अकल में नहीं आती कि रात के मुख्तसर वक्त में वहां जाना, फिर वहां से आगे जाना, रब करीम का दीदार करना, ये हो ही नहीं सकता। तो अबू जहल कहने लगा, हाँ अबू बकर, ये नामुमकिन है, थोड़े से वक्त में कैसे आ जा सकता है बंदा। तो फिर अबू जहल ने सोचा कि अब इसके जरिए, तो है ना, अबू जहल ने सोचा कि अब इसके जरिए हम मुसलमानों को भटका देंगे, इसके जरिए मैं मुसलमानों को भटकाऊंगा, हजूर के ग्रुप से उन्हें अलग करूंगा, क्योंकि ये बात मेरी अकल में नहीं आती कि रात के मुख्तसर वक्त में वहां जाना, क्योंकि एक महीना लग जाता है सवारी पर मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक, तो रात के थोड़े से टाइम में वहां जाना, फिर उससे भी आगे जाना, जन्नत दोजख देखना, ये बात मेरी अकल में नहीं आती, तो अब इसके जरिए मैं मुसलमानों को भटकाऊंगा, उनके जहन में हजूर के बारे में शक पैदा कर दूंगा। तो अब उसने सोचा क्यों ना मैं अबू बकर सदीक के पास जाऊं, क्योंकि अगर वो भटक गए ना तो फिर आगे का काम तो वही हमारा आसान कर देंगे, क्योंकि उनकी तबलीग की वजह से बहुत से लोग इस्लाम लाए हैं,
उनकी वजह से बहुत से लोग मुसलमान हुए। वो फौरन आ गया हजरत अबू बकर सिद्दीक के पास, कुंडी खड़काई, दरवाजे पर दस्तक दी तो हजरत अबू बकर सिद्दीक बाहर आए। फरमाया क्यों आए हो? तो कहने लगा अबू बकर अगर कोई आपको ये कहे, अगर कोई आपको ये कहे कि मैं रात के मुख्तसिर वक्त में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा गया और फिर मैं वहां से लाम मकाम पर गया, मैंने आसमानों की सैर की, मैंने रब करीम का दीदार किया, तो क्या उसकी ये बात तुम मान लोगे? तो जनाब अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया ना, क्योंकि ये बात मेरी अकल में नहीं आती। अब उसने वार किया, कहने लगा अबू बकर ऐसे ही है, ये बात हमारी अकल में नहीं आती, ये नामुमकिन है, ये हो ही नहीं सकता। और अबू बकर वो जो तुम्हारा दोस्त है ना बचपन का मोहम्मद अरबी, और जिसको अब तुम नबी मान चुके हो, जिसको अब तुम रसूल कहते हो, ये उसने कहा है कि मैं गया हूँ। तो जनाब अबू बकर ने जैसा ही सुना सुनकर फरमाते हैं लौकाल अल्लाह सादा का, अगर वो कहते हैं तो फिर ठीक कहते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात, सुभान अल्लाह। अगर वो कहते हैं तो फिर ठीक कहते हैं। कहने लगा अबू बकर अभी तो कह रहा था कि ये बात मेरी अकल में नहीं आती। तो कहने लगा अबू बकर अगर कोई कहे, अगर कोई और कहे, फरमाया मैं नहीं मानूंगा ना। तो कहने लगा अगर वो कहे जिसको तुम रसूल मान चुके हो, फौरन अर्ज की लव काला ला सादा का, अगर वो कहते हैं तो फिर ठीक कहते हैं। सुभान अल्लाह, अगर वो कहते हैं तो फिर ठीक कहते हैं। तो वो कहने लगा अबू जहल अबू बकर अब तेरी अक्ल कहाँ गई, तू कह रहा है कि अगर वो कहते हैं तो ठीक कहते हैं। तो आपने फरमाया ओ नदान, तूने तो कहा था कि अगर कोई कहे, वो कोई तो नहीं ना। सुभान अल्लाह, वो कोई तो नहीं ना, वो तो मेरी जान है। सुभान अल्लाह, वो तो मेरा ईमान है, वो तो मेरा रसूल है, अगर वो कहते हैं तो फिर ठीक कहते हैं। सुभान अल्लाह, बोलो सुभान अल्लाह। ये होता है रसूलों को मारना, ये होता है प्यारे आका को मारना। और अब बात तो यहाँ पे खत्म हो चुकी थी, लेकिन हजरत अबू बकर सिद्दीक फरमाते हैं कि ऐ अबू जहल अगर तू इससे आगे की भी बात कर देता ना, मैं उसे भी मान लेता। अंकल जी अब इससे बढ़कर क्या बात हो सकती थी कि एक बंदा रात के मुख्तसिर वक्त में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा जाए और फिर वहां से लामकाम पर जाए, प्यारे आका करीम के, प्यारे आका करीम ने आसमानों की सैर की और फिर रब करीम का दीदार किया, तो इससे बढ़कर क्या बात हो सकती थी, इससे अगली बात क्या हो सकती थी? तो मुफस्सिरीन ने लिखा है हजरत अबू बकर के इस कॉल पर कि आपकी मुराद ये थी, आपने फरमाया कि तुमने तो ये बताया ना कि प्यारे आका करीम ने वहां जाकर देखा है, मैं उसे भी मानता हूँ। अगर वो ये फरमा देते ना कि यहाँ रहकर देखा है, मैं उसे भी मान लेता। और अगर वो ये फरमा देते ना कि यहाँ मैंने रह कर देखा है, मैं उसे भी मान लेता। सुभान अल्लाह, बोलो हो सुभान अल्लाह। मेरे बुजुर्गो आगे भी हजरत अबू बकर थे। सुभान अल्लाह, कौन अबू बकर, कौन अबू बकर, ये भजन थोड़ी ना आवाज खोल दे। सुभान अल्लाह, तवज्जो फरमाओ, कौन अबू बकर जिसने सबसे पहले कलमा पढ़ा, अबू बकर है जो सबसे पहले सहाबी कहलाया, अबू बकर है जिसने सबसे पहले मोमिन होने का एजाज पाया, अबू बकर है जो हिजरत में आका के साथ सबसे पहले साथ चला, अबू बकर है जिसने 40,000 दीनार आका के कदमों में सबसे पहले रख दिए, अबू बकर है, अबू बकर है जिसने आमिर बिन मुगैरा को आज़ाद करवाया, अबू बकर है जिसने हजरत बिलाल हबशी को आज़ाद करवाया, अबू बकर है
है। नबी के बाद जो गार में सबसे पहले दाखिल हुआ अबू बकर है, जो गार से सबसे पहले बाहर आया अबू बकर है, जिसने आका को अपने कंधों पर उठाया अबू बकर है, जिसे कुरान ने सादी यस्नाइन कहा अबू बकर है, जिसे कुरान ने वल्लजी जा अभी सिद्क कहा अबू बकर है, जिसे जिसने आका को अपने कंधे पे उठाया अबू बकर है, जिसने सांप का डसना बर्दाश्त किया अबू बकर है, जिसने आका को नहीं जगाया अबू बकर है, जिनकी एड़ी पर आका ने अपना लुआब लगाया अबू बकर है, जो उम्मे मोहब्बत की झोपड़ी में सबसे पहले पहुंचा अबू बकर है, जो कुबा के मैदान में सबसे पहले पहुंचा अबू बकर है, वो जिसने नबी की जिंदगी में नमाजें पढ़ाई अबू बकर है, जिसे आका ने अपने मुसल्ले का वारिस बनाया अबू बकर है, जिसने ताज का लिबास पहना अबू बकर है, वो जन्नत के आठों दरवाजे जिसे पुकारेंगे अबू बकर है, जिसने प्यारे आका के बाद उम्मत ईमान को संभाला है अबू बकर है, नबी के बाद रोजे में पहले सोने वाला अबू बकर है, नबी के बाद रोजे से पहले उठने वाला अबू बकर है, और जिस अल्लाह ताला का गुस्सा ठंडा करने के लिए मेरे आका करीम जिसका नाम एमाल पेश करेंगे वो अबू बकर है। फातिमा के बेटे फरमाते हैं कि इमाम शराजी रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास से नकल की है कि हजूर पाक ने जब बार बार अल्लाह पाक से फरमाया ना कि या अल्लाह मेरी उम्मत मेरी उम्मत मेरी उम्मत मेरी उम्मत, तो अल्लाह पाक ने फरमाया महबूब ये तो तू बार बार कह रहा है ना कि मेरी उम्मत मेरी उम्मत मेरी उम्मत मेरी उम्मत, ये ले पकड़ उम्मत उम्मत अब तेरे हवाले, सुभान अल्लाह, अब तू जाने और तेरी उम्मत जाने, सुभान अल्लाह, ओ कुछ समझ आइए, सुभान अल्लाह, बोलो ना, सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक ने फरमाया 50 नमाजें, प्यारे आका करीम ने फरमाया ना ज्यादा है, मेरे बुजुर्गो अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने कोई ना करके तो दिखाए उसका मुंह तोड़ दिया जाए, पर प्यारे आका करीम ने फरमाया लेकिन हजूर ने फरमाया ना ज्यादा है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आगे ये नहीं फरमाया कि तुम तो रसूल हो तुम नबी हो तुम्हारा क्या काम है ज्यादा करवाना या काम करवाना, अल्लाह मैं हूँ मैंने इनके जिस्म में इतनी ताकत रखी है कि 50 नमाजें पढ़ सकते हैं, ना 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 ना, अल्लाह पाक ने फरमाया महबूबा फिर कितनी, सुभान अल्लाह, महबूब फिर कितनी, फरमाया थोड़ी कम, अल्लाह पाक ने फरमाया चलो थोड़ी कम कर देते हैं, हजूर फिर वापस चले गए, अल्लाह पाक पूछते हैं अब क्या हुआ महबूब, फरमाया थोड़ी और कम कर दे, हजूर ने अल्लाह पाक ने फरमाया चलो और कम कर देते हैं, हजूर फिर चले गए फिर चले गए फिर चले गए फिर वापस चले गए, जब 5 रह गई ना, जब कितनी रह गई 5, इन 5 में भी राज है, सुभान अल्लाह, जब 5 रह गई ना सरकार छठे आसमान पर आए तो जनाबे मूसा पाक ने अर्ज की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा फिर जाओ ना, ये 5 में नहीं पड़ेंगे, फरमाया नहीं अब मैं नहीं जाऊंगा, अब अल्लाह पाक से हया आती है अब नहीं जाऊंगा, फरमाया मूसा मुझसे ज्यादा तुम नहीं जानते, मैं वापस चला गया ना रहेंगे 5 में नहीं, सुभान अल्लाह, रहेंगे 5 में नहीं, पर मेरे बुजुर्ग ये सुनने के बाद आपकी आवाज आनी चाहिए थोड़ा आगे चले सरकार, और हाँ अभी रब ने ये नहीं फरमाया कि महबूब फिर ना आना, सुभान अल्लाह, ना लंबे टेढ़े पां मुल्ला बस यार दी गल सुना मुल्ला, ए मुल्ला नहीं कई तार दे ए शेवे ना जानन यार दे, ना लंबे टेढ़े पां मुल्ला बस तू यार दी गल सुना मुल्ला, सुभान अल्लाह, अल्लाह रब इज्जत ने अभी ये नहीं फरमाया कि महबूब फिर ना आना,
बल्कि फरमाया महबूब कोई भी नहीं, सिर्फ एक तू है, सिर्फ एक मैं हूँ। जब तेरा दिल चाहे आ और जब दिल चाहे जा। और हाँ, कहाँ पर जिब्राइल भी नहीं जाता, जहाँ पर मेरे आका आते भी हैं और जाते भी हैं। सुभान अल्लाह। सकता जहाँ पर मेरे आका आते भी हैं और जाते भी हैं। स्टेज वालों तवज्जा, मेरे भाई और बुजुर्गों तवज्जा, अभी 5 नमाजें पक्की नहीं हुई, सरकार छठे आसमान पर आए, पीछे से आवाज आई, पीछे से आवाज आई, पीछे से आवाज आई। जब सरकार छठे आसमान पर आए ना, तो जनाबे मूसा पाक ने अर्ज की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक मर्तबा फिर जाओ ना, 5 नहीं पड़ेंगे। तो प्यारे आका करीम फरमाते हैं, नहीं, अब अल्लाह पाक से हया आती है, अब नहीं जाऊंगा। जब ये सरकार कहकर चले ना, तो पीछे से आवाज आई, लामका से आवाज आई, अब जिब्राइल नहीं है यहाँ पर, पीछे से आवाज आई कि महबूब फिर आने का प्रोग्राम नहीं है, तो 5 पक्की कर दे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। महबूबा फिर आने का प्रोग्राम नहीं, ते 5 बकियां कर दिए। सुभान अल्लाह। फरमाया आ तो जे आ तो 5 भी छड़ दिया। ओ महबूब, गल नमाजा दी ते नहीं ना, गल सारी सरकार दी है। ओ बोलो, ओ गल सारी सरकार दी है। दोनों हाथ उठाकर बोलो, गल सारी सरकार दी है। मेरे बुजुर्गों, एक बात पूछता हूँ मैं आप सब से, आप में से कोई ऐसा शख्स है जिससे कभी कोई गुनाह ना हुआ हो, जिससे कभी कोई गलती ना हुई हो? कोई कह सकता है मैंने सारी जिंदगी कोई गलती की ही नहीं? कोई कह सकता है? नहीं कह। अच्छा ये बताओ, रोजी मिल रही है? दोनों हाथों का उठा कर जवाब देना है, रोजी मिल रही है? कभी ऊपर से पत्थर तो नहीं गिरे? कभी घर में पानी पीने आए हो तो मटकों में से खून तो नहीं निकला? कभी आटा जिस बर्तन में रखते हो उसमें से मेंढक तो नहीं निकला? तो फिर अकल को हाथ मारो, जो पहले थे वो भी बंदे रब के ही थे, उनका भी रब अल्लाह ही था, मगर जब से सरकार आए हैं तब से कभी किसी की शक्ल बिगड़ी है? नहीं ना। तो फिर समझो, गल सारी सरकार दी है। दोनों हाथों को उठाकर बोलो, गल सारी सरकार दी है। ना आती है ना पारती है, ए डुब्बे बेड़े तारती है, के गल सारी सरकार दी है। गल सारी सरकार दी है। सुभान अल्लाह। मेरे बुजुर्गों, गल ते सारी सरकार दी है। बेशक बेशक बेशक। नारे तकबीर अल्लाह अकबर, रिसालत या रसूल, नारे खिलाफत, नारे हैदरे हैदरे। सुभान अल्लाह। मेरे बुजुर्गों, मैं हाथ जोड़कर आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप नमाज पढ़ें, अपने बच्चों को नमाजी बनाएं, अपने बच्चों को कुरान पाक हाफिज बनाएं, नमाजी बनाएं। अंकल जी, नमाज दीन का सतून है, नमाज अफजल जहाद है, नमाज मोमिन का नूर है, आंखों की ठंडक है, रूह की गजा है, कब्र में चराग है, दुश्मन के लिए हथियार है, मुनकिर नकीर के सवाल का जवाब है, क्यामत की धूप में साया है, और हाँ, जन्नत के दरवाजे की कुंजी है। तो आप सब नमाज पढ़ें, अपने बच्चों को नमाजी बनाएं। तो दुआ है जो सुने अल्लाह पाक हम सबको उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन।
अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे। और हाँ, मेरी दिल से दुआ है, ऐ अल्लाह तुझे ताजदार खत्म नबुव्वत का वास्ता, अबू बकर की सदाकत का वास्ता, उमर की अदालत का वास्ता, उस्मान की सखावत का वास्ता, मौलाए अली की शुजाअत का वास्ता, सैयदा तैयबा ताहिरा आबिदा आलिमा फाजिला खातून जन्नत जनाब फातिमा जारा के पर्दे का वास्ता, बीबी आमिना की इज्जत का वास्ता, मेरे मौला तुझे हुसैन करीबैन तुझे बैन ताहिरैन मुताहिरैन मुनीरैन शहीदैन दोनों शहजादे इमाम हसन इमाम हुसैन की शहादत का वास्ता, ऐ अल्लाह जितने भी मेरे भाई बुजुर्ग इस महफिल में आए हैं मौला तू सब की तमाम मुश्किलात को आसान फरमा, आमीन आमीन, मेरे मौला तू सब पर रहमत फरमा, सब की हिफाजत फरमा। और अल्लाह पाक मेरे अंकल मोहम्मद इकबाल साहब की अल्लाह पाक उनको जन्नत में आला से आला मकाम अता फरमाए, अल्लाह पाक आले रसूल के सदके शहदाए करबला के सदके बीबी आमीना की इज्जत के सदके उनको जन्नत में आला से आला मकाम अता फरमाए, और अल्लाह पाक आज की ये महफिल अपने बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए, अल्लाह पाक हमारा सुनाना और आपका सुनना अपने बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए, और जब मान है अल्लाह पाक उनको शिफाए कामला आजला अता फरमाए, जो कारोबार की वजह से परेशान है उनको इसके हिलाल अता फरमाए, कल्बे सकून अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। उनका नाम और मेरी एक माँ जी है तो उनका औलाद नहीं हुआ, और जितनी भी मेरी दिल से दुआ है जो बे औलाद है अल्लाह पाक उनको अच्छी से अच्छी नेक औलाद अता फरमाए, जो बे औलाद है अल्लाह पाक उनको नदीना औलाद अता फरमाए, अल्लाह पाक बीबी फातिमा तुज जहरा के पर्दे के सदके उनको नेक औलाद अता फरमाए, अल्लाह पाक हजूर पाक की जुल्फों के सदके हजूर पाक के दंदान मुबारक के सदके उनको अच्छी से अच्छी नेक औलाद अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन।